हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्रदर्स एजुकेशन हब के चैनल BEH क्लासेस पर। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं कि जिसको मोस्ट अवेटेड जो आपका रिक्रूटमेंट था, रिक्रूटमेंट 2019, जिसमें आपको चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में क्लर्क की और स्टेनो की जो वैकेंसी आई हुई थी, उसके बिहाफ पे मैं आपके साथ बात करना चाहता हूँ। अभी अभी मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई है, परंतु जो मेरिट लिस्ट जारी की गई है वो की गई है अभी स्टेनोटाइपिस्ट जो इंग्लिश में थे। तो पूरी जानकारी लेने से पहले आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और कोई भी बात पूछनी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लें, ठीक है। तो एक और बात बता दूं कि जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन क्लर्क थे उनका ये नहीं है, उनका भी रिजल्ट हो सकता है आज रात को आ जाए, कल आ जाए, परसों आ जाए। पूरे पूरे चांस हैं कि अभी ही आ जाएगा थोड़ी देर में, नहीं तो कल तक ये रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट बिल्कुल तैयार है, बस वो है कि आज एक डाल दिया तो कल दूसरा डाल देंगे, परंतु हो सकता है कि आज रात तक ही आ जाए, ठीक है। तो अपन बात करते हैं कि रिजल्ट जो है गेजेटेड और मेरिट लिस्ट दो आपके पास PDF हैं, आप इन्हें डाउनलोड कीजिए, अपने नाम को सर्च कीजिए। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मैं आपको मेरिट लिस्ट दिखाऊँ, यदि मेरिट लिस्ट दिखाऊँ तो ये मेरिट लिस्ट आपको दिखेगी यहाँ पे, ठीक है। इसमें जो जनरल के हाईएस्ट मार्क्स हैं वो आए हैं 128, जिसके पेपर 1 में 60 नंबर हैं और पेपर 2 में 68 नंबर हैं। ये पहले नंबर पर बंदा है जनरल का गौरव वर्मा, इसको कॉन्ग्रेचुलेशन भी दे सकते हैं अपन, ठीक है। और जनरल में लोएस्ट जो मार्क्स हैं, जनरल के जो लोएस्ट मार्क्स हैं 171 लोग इन्होंने मेरिट में डाले हैं, 171, ठीक है। 81 मिनिमम मार्क्स हैं जनरल के, ठीक है। अब अपन यदि मैं शेड्यूल कास्ट SC की बात करूं आपके साथ, SC की, तो इसमें मैक्सिमम मार्क्स 100 लिए हैं कैंडिडेट ने और मिनिमम मार्क्स जो हैं ये 11 लोग हैं 83 लिए हैं, ठीक है। अब यदि मैं OBC की बात करूं आपके साथ, OBC की बात करूं मैं आपके साथ, तो इसमें मैक्सिमम मार्क्स 110 लिए हैं, मैक्सिमम मार्क्स जो हैं वो 110 लिए हुए हैं। और जो मिनिमम मार्क्स हैं, मिनिमम मार्क्स जो हैं वो 81 लिए हुए हैं। मिनिमम मार्क्स कितने लिए हुए हैं इसमें 24, 170 लोग जो हैं, इसके 11 इसके 24 इसके। अब यदि मैं EWS की बात करूं, EWS में जो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लिए वो 124 हैं और जो मिनिमम मार्क्स हैं दीपक भटेजा के वो 83 हैं, ठीक है। तो ये आपकी कट ऑफ है। और उसके बाद यदि मैं आपको बैक लेके चलूं और इस PDF में लेके चलूं रिजल्ट गेजेटेड में, इसमें क्या है, हर एक कैंडिडेट के नाम और नंबर जो क्वालिफाइड है और जो क्वालिफाइड नहीं हुआ। यदि आप पहले कैंडिडेट को देखोगे जिसने 38 मार्क्स पहले में लिए हैं और 33 दूसरे में लिए और 71 लेके नॉट क्वालिफाइड, नॉट क्वालिफाइड, नॉट क्वालिफाइड, नॉट क्वालिफाइड। देखिए ये सारे नॉट क्वालिफाइड हैं, कुछ एब्सेंट भी हुए थे। बिल्कुल डिटेल से आपका रिजल्ट आया हुआ है, आप इसमें सर्च करके आप जो है अपना नाम सर्च कर सकते हैं। और जिनका हो गया बहुत बहुत बधाई, जैसे इस कैंडिडेट का हुआ है, क्वालिफाइड कितना है 105, 56 इसमें है, 49 इसमें है, ठीक है जी। तो ये सारे अपना यहाँ अपना नाम सर्च करके, कोई भी यदि आपका नाम है कुछ भी, तो इसमें आप सर्च करके अपना नाम ढूंढ सकते हैं, ठीक है। और यदि मैं आपसे बात करूं कि ये कितने कैंडिडेट हैं, तो ये कैंडिडेट हैं 56 पेज की ये PDF है, सबको मिल जाएगी, बाकी मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा, ठीक है। तो ये हैं 2500 और 34 बच्चे हैं, 2534 बच्चे हैं, जिसमें से 171 एक, 11 एक, 24 एक और 11 एक बच्चे उन्होंने पास किए हैं, ठीक है जी। और भी किसी प्रकार की आपको जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। नीचे टेलीग्राम का चैनल का डिस्क्रिप्शन है, उसको उसमें जुड़ सकते हैं, सारे कैंडिडेट जुड़े हुए हैं चंडीगढ़ एडमिन वाले। और थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, जैसे ही क्लर्क का रिजल्ट आता है साथ के साथ आपको बताया जाएगा कि क्या कुछ करना है आगे, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी जल्दी से जल्दी हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय।